तो गाइस मैं भागता भागता आज ऊपर जल्दी से ऊपर आ गया, क्योंकि मेरे छत पे किसी और का एक कबूतर आकर बैठा हुआ था। वो एक बच्चा था छोटा सा, तो मैं सोचा क्यों नहीं उसको जल्दी से पकड़कर आप लोग को दिखाया जाए। मैं पकड़ने वाला वीडियो नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि मेरे साथ में कोई नहीं है, फिर भी मैं पकड़कर दिखाता हूँ। ये देखो मैंने पकड़ लिया। ये छोटा सा बच्चा है किसी का कबूतर का। आप लोगों में से जिस भी भाई का होगा ये कबूतर का बच्चा, मुझे कमेंट करना, मैं उसको दे दूंगा।